નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ સંજય પટેલ નું આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ પાંચ વિષય છે હિન્દી જેનો પાઠ છ જેનું નામ છે હસીકા પિટારા આ પાઠના સ્વ અધ્યયન પોથીના પ્રશ્નો અને તેના જવાબો વિશે શીખવાના છીએ કે જે ભાગ બે ની અંદર આપેલો છે વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલ માં નવા હોય તો મારી ચેનલ ને જરૂરથી સબસ્ક્રાઇબ કરો વિડિયો સારો લાગે તો લાઈક કરો શેર કરો અને bell નોટિફિકેશન ઓન કરો જેથી મારા આગળના નવા વિડિયો પણ આપને મળતા રહે તમે વિદ્યાર્થી મિત્રો આ પાઠની પીડીએફ જોવા માટે Play Store માં જઈ એ મારી એપ્લિકેશન વિશ્વગુરુ STD 1 થી 12 ગુજરાતી ડાઉનલોડ કરી તમારા મોબાઈલ માં ઇન્સ્ટોલ કરો જે તમે શરૂ કરશો તો તમને આ प्रकारे જોવા મળશે જેમાં સ્વઅધ્યયન પોથી ની અંદર તમને ધોરણ બતાવશે તોરણ પસંદ કરશો એટલે તમને વિષય બતાવશે વિષય પસંદ કરશો એટલે તમને પાઠના નામ બતાવશે જેમાં તમે વિડીયો ઉપર ક્લિક કરશો તો વિડીયો જોવા મળશે અને પીડીએફ ઉપર ક્લિક કરશો તો તમને પીડીએફ જોવા મળશે તો આશા રાખો છો અમારી એપ્લિકેશન આપ સૌને ગમશે જરૂર ડાઉનલોડ કરજો જે એકદમ ફ્રી છે કોઈ પણ પ્રકારના ચાર્જ વગર તમે વિડીયો અને પીડીએફ બંને જોઈ શકશો તો જરૂર ડાઉનલોડ કરજો અને તમારા મિત્રો સાથે પણ શેર કરજો તો ચાલો મિત્રો હવે આપણે શરૂ કરીએ ठ छ का पिटारा इस इकाई में बालक हास्य का महत्व समझेंगे प्रश्न निम्नलिखित चुटकुले का पठन कीजिए तो यहां पर जो चुटकुला दिया गया है उसे हमें पढ़ना है चलिए पढ़ते हैं बेटा देखना गेहूं सूख रहा है कहीं गाय न खा जाए अरे अरे गधा गेहूं खा रहा है और तुम उसे हटा नहीं रहे हो आपने गाय हटाने को कहा था यह तो गधा है तो यहाँ पर जो बच्चा है वह कहता है कि आपने तो मुझे सिर्फ गाय हटाने के लिए कहा था गधाए तो क्या करना है वह नहीं कहा था इसलिए मैंने गधे को नहीं हटाया और गधा है वह गेहूं खा रहा है चलिए मजा आया ना सुनकर चलिए अब दूसरा प्रश्न देख के है कोई भी दो चुटकुले लिखिए तो यहाँ पर हमें दो चुटकुले लिखने हैं जिसमें पहला चुटकुला है दो औरतें बातें करती जा रही थी पहली औरत पता है अपने गांव के सरपंच कोमा में चले गए दूसरी हां बहन पैसे वाले तो कहीं भी जा सकते हैं अब उसको यह पता नहीं कोमा में जाना यानी कि बीमार होता उसे तो लगता है कि कोमा कोई जगह होगी और वहां पर जो पैसे वाले लोग हैं वह जा सकते हैं दूसरा प्रश्न चुटकुला पप्पू कल मैंने एक रॉकेट छोड़ा था छोड़ा तो सीधा सूरज से टकरा गया बंटी फिर क्या हुआ पप्पू फिर मेरी पिटाई हुई बंटी किसने पीटा पप्पू सूरज की मम्मी ने यार तो यहाँ पर बंटी तो ऐसा समझा कि वह सचमुच के सूरज पर टकराया और इसलिए वह पूछता है कि तुम्हारी पिटाई किसने की रॉकेट तो सूरज नाम का उसका दोस्त था उसे लगा था प्रश्न तीन है किसी भी सामायिक या अखबार से चुटकुले ढूंढकर यहां पर चिपकाइए तो यहाँ पर आपको किसी सामयिक या अखबार या अन्य किसी जगह से आपको चुटकुले मिलते हैं तो उस चुटकुलों को आपको काटकर यहां पर चिपकाने हैं यहां पर जो जगह हमें दी गई है यहां पर आपको चिपका देने हैं प्रश्न चार निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए जिसमें उदाहरण है समय जिसका समानार्थी होगा वक्त वाक्य प्रयोग तो समय किसी की राह नहीं देखता दूसरा मित्र जिसका समानार्थी होगा दोस्त वाक्य होगा राजा भोज और कालिदास अच्छे मित्र थे दूसरा है बेवकूफ जिसका समानार्थी होगा मूर्ख वाक्य राजा का प्रधान बहुत बेवकूफ था तीसरा सुबह जिसका समानार्थी है प्रातःकाल वाक्य होगा मैं सुबह जल्दी उठता हूं चौथा सूर्य जिसका समानार्थी होगा रवि वाक्य होगा सूर्य की किरणों से उजाला फैलता है उसके बाद प्रश्न चार ब निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द लिखकर वाक्य प्रयोग कीजिए जैसे कि उदाहरण है गलत तो उसका विलोम शब्द होगा सही वाक्य मैंने सोचा उत्तर सही होगा लेकिन उत्तर गलत था चलिए वाक्य हम बनाते हैं सुबह जिसका विलोम शब्द होगा शाम वाक्य होगा मैंने सोचा कि मेहमान सुबह में आएंगे लेकिन वह शाम को आए दूसरा है मूर्ख जिसका विलोम शब्द होगा बुद्धिमान वाक्य लोग भालू को मूर्ख समझते थे लेकिन वह बुद्धिमान निकला तीसरा है सूखा जिसका विलोम शब्द होगा गीला वाक्य होगा मैंने सोचा मेरा सूखा होगा लेकिन वह गीला था चौथा दोस्त जिसका विलोम शब्द होगा दुश्मन वाक्य होगा मैं समझ रहा था अनिल मेरा दोस्त है लेकिन वह दुश्मन निकला पांचवा है दिन जिसका विलोम शब्द होगा रात वाक्य सूर्योदय होने से दिन होता है और सूर्यास्त होने से रात छठा शब्द सही और गलत वाक्य होगा जज को लगा कि आरोपी सही बोल रहा है पर वह गलत बोल रहा था इतना कीजिए तो इस इकाई को पढ़ने के बाद आपको चुटकुलों का संग्रह पोथी तैयार करना है जिसमें कहीं से भी आपको चुटकुले मिले तो उस चुटकुलों को आपको एक कागज पे लिखने हैं या तो किसी किया वर्तमान पत्र में ऐसे चुटकुले आते हैं तो ऐसे चुटकुले आपको लिखकर एक संग्रह पोथी बनानी है और समय समय पर अपने वर्ग में यह चुटकुले सुनाने हैं तो विद्यार्थी मित्रों अपडो पाठ का पिटारा

જે એકદમ ફરી છે કોઈ પણ પ્રકારના ચાર્જ વગર તમે વિડીયો અને પીડીએફ જોઈ શકશો તો આશા રાખો છો આપને અમારી એપ્લિકેશન ગમશે જરૂર ડાઉનલોડ કરજો અને તમારા મિત્રોને પણ કરાવજો તો ફરી મળીશું આપણે નવા વિડીયો સાથે ત્યાં સુધી આવજો